हाय फ्रेंड्स, जदि आपणक छाती रे कफ जमी रहुछि आपण माने कफ को किपरि संपूर्ण भाव में बाहर करेंगे एवं कफ केबे भी न जमु आजिका ये वीडियो रे जानिबा। ता पूर्व समस्ते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर आसुथिबा ऑल बेल आइकन दबाइबा पई भूलिबे नहीं। आउ सबुआड़े वीडियो को सबुआड़े शेयर करने सहित चैनल को सब्सक्राइब करंतु। चलंतु जानिबा थंडा एलर्जी और ऋतु परिवर्तन कारण आम छाती रे कफ जमी थाए। छाती रे कफ जमी रहिबा द्वारा आमे बारंबार रोगरे पड़ी थाउ। जदि आपण चाहूँते कि आपणकर छाती रे कफ संपूर्ण भाव में बाहरी जाऊ कफ केबे भी न जमा हेउ, तेबे आज आम आपणों एक चमत्कारी घरेई उपाय नहीं आसीचु, जहाँ केवल 3 दिन प्रयोग करने द्वारा आपणों छाती रे जमी थिबा कफ एकाथरक सफा हो। यह उपचार प्रस्तुत करने आपण प्रथम एक पात्र रे मात्र 2 कप पानी नियंतु और यह गरम करंतु। यह परे आपण अधारू 1 इंच लंबर एक अदा को भल भाव छोट छोट खंड करी काटी किंबा छेची करी एही पानी रे पकांतु। यह परे आपण एथिरे 4 ରୁ 5टी तुलसी पत्र को भल भाव धोई सेथिरे पकांतु। यह सहित गोटे तेजपत्र को मध्य सेथिरे खंड खंड करी पकांतु। यह परे गोटे लवंग मध्य सेथिरे पकांतु। ध्यान देबे जेपरि लवंगर फूल थिबो। यह परे सही मिश्रण रे आपण मात्र 2टी गोलमरीच पकांतु। जदि आपण को ठंडा काश हेउछि तेबे मध्य आपण यह व्यवहार करि परिबे। जो सामग्री जेतिकी मात्रा आमे कहलु सेतिकी परिमाण ही आपण एथिरे व्यवहार करंतु। तेबे वर्षा दिने यही ड्रिंक आपण माननकु इम्यूनिटी वृद्धि करने सहित आहुरी अनेक प्रकार रे मध्य लाभदायक होइथाय। तेबे समस्त सामग्री तेबे पाइकी सारिबा पर आपण लो फ्लेम रे याकू फुटेबा को छाड़ी दियंतु। तेबे 2 कप पानी फुटी 1 कप हेबा पर्यंत याकू फुटांतु। तेबे यह पर आपण तुरंत ही पानी को गोटे कप को छाणी नियंतु। अल्प उषुम थिबा बेले आपण ही तेबे रेमेडी को सेवन करंतु। तेबे सेवन करिबा पूर्व आपण यहाको अल्प मिठा करिबा पे 1 चामच महू मध्य मिसई पारिबे। तेबे आपण चाहेले गुड़ मध्य प्रयोग करि पारिबे। एपरि भाबे आपण सेवन कले आपणकर छाती रो आपण माने कफ दूर हो पारिबो। आपण सकाळे चाहा बदल रे एही जो आपण माने कहले एटा आपण माने पी पारिबे, पानी को सेवन करि पारिबे। प्रथम थर सेवन रे ही बहुत फायदा आपण को मिलेबो। आपण 3 दिन पर आपण माने आराम पाई पारिबे।